एग्जाम टाइम, स्ट्रेस टाइम। आजकल 6 से 12 साल की एज के ऐसे बहुत से पेशेंट आ रहे हैं जिनका मेन कंसर्न रहता है जॉ पेन और हेडेक। इसका रीजन क्या रहता है? एंजाइटी, प्रेशर और स्ट्रेस, जिसकी वजह से बच्चे जो रहते हैं अपने दांत बहुत टाइट दबा के रखते हैं, जिससे उन्हें जॉ पेन हो जाता है और हेडेक का प्रॉब्लम होता है। इसे ब्रुक्सिज्म या ग्राइंडिंग कहते हैं। आप इसके लिए क्या कर सकते हैं? आप कोशिश करिए कि बच्चे का स्ट्रेस लेवल थोड़ा कम हो। सेकेंड, सोने से पहले उनका स्क्रीन टाइम ना हो। तीसरा, प्रॉपर स्लीप रूटीन। अगर ये प्रॉब्लम बढ़ती है तो डेंटिस्ट को ज़रूर दिखाएं। थैंक यू।